किलो देसी चिकन बनाने वाले हैं। ये हमारे सारे मसाले हैं और ये हम लोगों ने शुरू कर दिया है। ये हमारे घर के ऑनियन टेरेस पर जो हमने लगाए हैं। ये हमारे घर में ऑर्गेनिक अदरक है जो हम लोगों ने लगाई थी अदरक, और ये हम इसको साफ़ कर लेंगे। बाकी लोग इसको दरदरा कूट लेंगे, हमें पीसना नहीं है कुछ भी, केवल दरदरा कूटना हर चीज़ को। और ये हमारा ऑर्गेनिक गार्डन है, होम गार्डन है, टेरेस गार्डन है। यहाँ से हम लोग टमाटर तोड़ लेंगे। हमें टमाटर की प्यूरी नहीं बनानी है। जैसा कि मैंने बोला हम लोग देसी चिकन बना रहे हैं, तो टमाटर काट के हम लोग डायरेक्ट डालेंगे। इसको स्टीयर कर लेंगे, हिला लेंगे। उसके बाद में हमारे आ जाते हैं मसाले। जैसा कि मैंने बताया हमारे हिसाब से घर के पिसे मसाले हैं, हल्दी, लाल मिर्ची, नमक और सूखा धनिया। ये हमारे घर पे पीसे हैं। नमक बाज़ार का है। हम लोग मिला लेते हैं चिकन। हमारा पूरा 1 किलो चिकन मिला लेंगे। बोन वाला चिकन है, सभी तरह के पीसेस में शामिल हैं। और अच्छे तरह मिलाने के बाद में इसको हम ढक देते हैं। यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण है, इसमें ध्यान ये रखना है हम लोगों को अलग से पानी नहीं मिलाना है। इस तरह से हमने ले लिया है मिलेट का आटा, ज्वार का आटा है। ज्वारे की रोटी बनाएंगे साथ में। पानी थोड़ा थोड़ा करके मिलाएं आप, पूरा पानी एक साथ मिलाने की ज़रूरत नहीं है। और साथ में देखते भी जाएं आप, क्योंकि जब आप चूल्हे पे बना रहे हैं तो आपको पता नहीं है कि कितना तेज़ आँच है। तो ये हमारा चिकन 70% पक गया है। ये हम लोगों ने निकाल लेते हैं हमारा घर का हरा धनिया। हम इसको तोड़ लेते हैं, इसको बारीक चॉप कर लेंगे। और ये लगभग हमारा चिकन तैयार है। और ये अंतिम चरण में हम लोग इसमें डाल देंगे हरा धनिया। इसके साथ ही हमारी रोटियां हैं, ये हम लोगों ने लगा ली है, मिलेट रोटी है। और ये हम लोग इसको सर्व कर लेते हैं। देसी चिकन हमारे छत पे, हमारे सारे इंग्रेडिएंट घर के हैं। मेरे चैनल को फॉलो करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। और इसी तरह की वीडियो आगे पाने के लिए बेल आइकन दबा दें, ताकि आपको सभी मिलते रहे हमारे वीडियो।